हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने एक प्रोडक्ट परचेज़ किया हुआ है पेटीएम से। और ये बेसिकली एक पोर्टेबल या पोर्टेबल वाईफाई या कह सकते हैं कि ये एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर है। इसको मैं ओपन कर चुका हूँ लेकिन मैं फिर आपको दिखा देता हूँ। पहले तो मैं इसका इनवॉइस दिखा देता हूँ। इनवॉइस में इसका मैं नाम दिखाता हूँ आपको, कहाँ पे है। सॉरी, ये देखिए लिखा हुआ है USB 802.11 एन वाईफाई वायरलेस लैन नेटवर्क कार्ड विद एंटीना। ठीक है, इसको मैं ओपन, ये वैसे ओपन हो चुका है तो मैं इसको फिर भी आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये ऐसे पैकिंग थी, पैकिंग ऑलमोस्ट ठीक है, क्योंकि अगर आप 350 का सामान लेंगे तो ये ऐसी ही पैकिंग मिलेगी, कोई बहुत अच्छी पैकिंग नहीं मिलेगी। तो ये देखिए इसका फर्स्ट लुक है, ये दिखा रहा हूँ मैं क्या क्या है इसके अंदर। ठीक है, ओके, ठीक है, ये देखिए, ये हमारा एक एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर है और इसकी मैं स्पेसिफिकेशन दिखाता हूँ। देखिए ये यूएसबी 2.0 802.11n है, जो कि 600 Mbps स्पीड को मैक्सिमम सपोर्ट करता है। ठीक है, इसके अंदर एक ये हमारा अडॉप्टर है, दूसरा एक एंटीना ये है। ठीक है, इसके बैक साइड पे हम आते हैं, इसमें क्या इसका स्पेसिफिकेशन है मैं देखता हूँ। देखिए इसमें स्पेसिफिकेशन है क्या, ये USB 2.0 है और वायरलेस स्टैंडर्ड है इसका, सॉरी एक्चुअली IEEE 802.11 ड्राफ्ट है। ठीक है, NG और B सबको सपोर्ट करता है। हाई स्पीड USB 2.0 एक्चुअली वन, अब तो USB 3.0 आ गया, लेकिन ये थोड़ा ओल्ड वर्जन है 2.0। ठीक है, रेडियो चैनल है, फ्रीक्वेंसी है 2.4 गीगाहर्ट्ज़, ये भी थोड़ा पुरानी है क्योंकि 5 गीगाहर्ट्ज़ आ चुका है। रेडियो चैनल मॉड्यूलेशन ओके, डेटा सिक्योरिटी ओके। इसमें देखें ऑपरेटिंग सिस्टम सपोर्ट, देखिए क्या दिखा रहा। ऑपरेटिंग सिस्टम देखिए, ये विंडोज़ XP, विस्टा 7, लिनक्स, मैक ओएस। ठीक है, इस पर विंडोज़ 8 नहीं लिखा, लेकिन मैं विंडोज़ 8 पे ही मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ये विंडोज़ 8 पे भी चल रहा है। सिंपली प्लग एंड प्ले है, बहुत अच्छा हुआ। और इसका जो नेटवर्क इस कवरेज एरिया है वो भी जो लैपटॉप में इनबिल्ट होता है उससे ज़्यादा ही है। ठीक है, अब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, देखता हूँ इसमें क्या क्या है। ठीक है, देखिए मैंने ओपन किया, इसके अंदर ये एक पेपर है। ठीक है, और संभाल के, क्योंकि इस पेपर के अंदर एक CD है। ठीक है, इस मैं भी अब बताऊंगा इस CD का क्या यूज़ है। ठीक है, वैसे अगर ये CD नहीं भी रहेगी फिर भी आपका अडॉप्टर यूज़ होगा, लेकिन फिर भी आप उसको संभाल के रखिएगा, उसमें काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स हैं। देखिए ये है इसका अडॉप्टर। ठीक है, ये अडॉप्टर है और ये है इसका एंटीना। एंटीना बहुत ज़रूरी है, एंटीना की वजह से इसका रेंज बढ़ता है। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि विदाउट विदाउट दिस अडॉप्टर जो भी मेरा वाईफाई पकड़ेगा उस तब क्या रेंज है, और इस अडॉप्टर को लगाने के बाद जो वाईफाई सिग्नल है उसमें कितना बूस्टअप होता है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो पहले मैं दिखाऊंगा जो मेरे लैपटॉप में जो इनबिल्ट वाईफाई है उसमें क्या सिग्नल स्ट्रेंथ आ रही है। ठीक है, सो मैं उसके लिए दिखाता हूँ, एक सॉफ्टवेयर है मेरे पास। सो ठीक है, फ़िलहाल मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए मेरे में मेरे में फ़िलहाल देखिए एक ही वाईफाई शो हो रहा है। ठीक है, ये देखिए वाईफाई सिंगल शो हो रहा है। ठीक है, अब मैं इसकी स्क्रीन चेक करूँगा। तो ये एक एप्लीकेशन है जिसके थ्रू हम लोग वाईफाई की स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे देखिए, ये हमारे अगर अभी देखिए यहाँ पे क्वेलकैम एथरॉस क्वेलकैम एथरॉस, आई थिंक क्लियर दिख रहा है कि नहीं। क्वेलकैम एथरॉस AR9285 वायरलेस अडॉप्टर। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल एक शो हो रहा है क्योंकि एक ही नेटवर्क कार्ड है। अगर दो नेटवर्क कार्ड है तो यहाँ पे दो शो होगा। ठीक है, सो बस मेरा दिखाने का मतलब ये है कि ये जो हमारा इनबिल्ट वाईफाई है वही शो कर रहा है। ठीक है, अब मैं इसको स्कैन करूँगा तो देखिए यहाँ पे कितना दिखा रहा। जो पहला है उसका सिग्नल स्ट्रेंथ 48 है,
दूसरा है उसका 40% है, तीसरा है 26, चौथा है 58, देन 16, देन 26, ठीक है। सो ये सिग्नल स्ट्रेंथ है जो हमारे सिस्टम में, हमारे लैपटॉप में इनबिल्ट वाईफाई है, ठीक है। और अब मैं क्या कर रहा हूँ, जो मेरे पास एक्सटर्नल अडॉप्टर है ये, ठीक है, इसको मैं अपने लैपटॉप में पुट करता हूँ। ये देखिए मैं पुट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं अपने इस एप्लीकेशन को मिनिमाइज कर दे रहा हूँ, मैं सर्च में जाता हूँ। देखिए यहाँ पे, देखिए ये दूसरा वाईफाई 2 शो हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये हमने जो अभी इंसर्ट किया है हमारा एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर, ये है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अभी देखिए ऑफ है, मैं इसको ऑन करता हूँ, ठीक है। और मैं जो पहले वाला है उसको ऑफ कर दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। ओके, अब मैं अपना एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। फिलहाल अभी देखिए यहाँ पे एक ही शो हो रहा है, इसको मुझे ऑफ करके ऑन करना पड़ेगा तब ये रिफ्रेश हो जाएगा। ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, देखिए दो शो हो रहा है, ये हमारा इनबिल्ट वाला है, और ये 802.11n USB वायरलेस लैन कार्ड, ये हमारा एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर है, ठीक है। अब ये जो एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर है इसको हम स्कैन करते हैं, सिग्नल लिस्टन कैसे शो कर रहा है। इसको पहले हम करेंगे सेलेक्ट, ठीक है। अब स्कैन करेंगे, हाँ देखिए देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए पहला 50% है, दूसरा 58% है, तीसरा 42% है, देन 70% है, ठीक है। बट हमारे पहले वाले में 70% था, कोई नहीं था, ठीक है। फिर स्कैन करते हैं, ओके, ठीक है। एक्चुअली ये क्या है कि पूरा शो नहीं करता है, देखिए फिर भी अब देखिए मैक्सिमम यहाँ पे शो हो रहा है, तो 58, 70%, ठीक है, अप टू 70% का सिग्नल शो हो रहा है, ठीक है। सो बस मेरा मैंने यूज़ किया है दोनों, तो मुझे काफ़ी फ़र्क आया। एक्चुअली ये डिपेंड करता है टेक्नोलॉजी पे, जैसे मेरा ये 802.11n ये एक टेक्नोलॉजी स्टैंडर्ड है। सो अगर एन है, इसके बाद एसी आता है, तो एसी का रेंज और बढ़ जाता है। सो और दूसरा बात है जो इसमें एंटीना लगा हुआ है, इस एंटीने को मैं रिमूव करके दिखा रहा हूँ अभी आपको कि कैसे सिग्नल स्ट्रेंथ घटता है, ठीक है। देखिए अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसका एंटीना मैं रिमूव कर रहा हूँ, ठीक है। अडॉप्टर मेरा वही रहेगा, लेकिन मैं इसका एंटीना रिमूव कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए मैंने एंटीना रिमूव कर दिया है, अब सिग्नल स्ट्रेंथ में दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब मैं स्कैन कर रहा हूँ, आई थिंक हो गया, मुझे फिर से इसको निकाल के लगाना पड़ेगा, ठीक है। फिर मैंने इंसर्ट किया, मैं अपने एप्लीकेशन के बाद फिर से रिफ्रेश कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे शो हो रहा है, मैंने सेलेक्ट किया एक्सटर्नल वाईफाई अडॉप्टर को। देखिए दोस्तों, केवल एक सिग्नल पकड़ रहा है, उसका भी जो सिग्नल स्ट्रेंथ है वो 22% है, ठीक है, ठीक है। मैं बार बार करूँगा लेकिन वो सिग्नल स्ट्रेंथ वैसे ही दिखाएगा, क्योंकि मैंने एंटीना निकाल दिया। एंटीना निकालने की वजह से देखिए कितना सिग्नल स्ट्रेंथ का, ठीक है। अब मैं जैसे इसमें एंटीना पुट कर रहा हूँ, देखिए कैसे सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ेगा इसका, बहुत हार्ड है ये। देखिए मैं लगा रहा हूँ उसमें, बहुत हार्ड है, सही से लगा नहीं है लेकिन फिर भी बहुत हार्ड है टाइप। मैं इसको ऑफ करके ऑन करता हूँ, मैंने ऑफ़ किया अपने वाईफाई को, फिर ऑन किया, देखिए सिग्नल स्ट्रेंथ, एंटीना लगाने से सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ,
देखिए दोस्तों 46, 38, 70%, ठीक है। ओह ये देखिए, इवन इसको लगाने से जो नंबर ऑफ वाईफाई सिग्नल्स हैं वो आपको देखिए कम से कम 2 या 3 सिग्नल वाईफाई ज़्यादा दिखेंगे। थैंक यू दोस्तों।